घुटनों की जोड़ों से आने वाले कटकट की आवाज का कारण और उसका निवारण। नमस्कार, दादी योगा चैनल में आपका स्वागत है। घुटनों के जोड़ों पर मौजूद कार्टिलेज के खत्म हो जाने के कारण घुटनों से कटकट की आवाज आती है और उम्र बढ़ने पर भी कुछ कार्टिलेज काम करना बंद कर देते हैं और कई बार लंबे समय तक बैठे रहने के बाद जब हम खड़े होते हैं तो उस समय भी घुटनों से कटकट की आवाज आती है और लंबे समय तक बैठे रहने के कारण कभी कभी ये समस्या बहुत बढ़ जाती है। जो कार्टिलेज है वो कोलेजन से बनता है और कोलेजन के लिए विटामिन सी बहुत जरूरी है। तो आज मैं आपको कुछ डाइट में क्या क्या हम बदलाव करें कि जिससे आपकी लाइफ बेहतर बने, अच्छी लाइफ स्टाइल अपनाएं, अच्छे आहार को अपनाएं। इसके लिए ज़्यादा विटामिन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, कैल्शियम, हेल्दी फैट, प्रोटीन, फल, सब्जियां, दूध, दही ये आपको अपने खाने में शामिल करनी है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि आप क्या क्या लेंगे। सबसे पहले मैं आपसे बोलूँगी 2 से 3 अखरोट रोज खाएं, क्योंकि अखरोट के अंदर प्रोटीन बहुत अच्छा है, फैट बहुत अच्छा है, उसमें कैल्शियम है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन B6 भी है और विटामिन E भी है उसके अंदर और मिनरल से भरपूर है। इसलिए 2 से 3 अखरोट अब रात में भिगो के सुबह उन्हें चबा के खाएं। ये तो आप नियम बना लें। इसके अलावा घुटने के लिए लहसुन और प्याज भी कच्चा खाने की कोशिश करें, ये भी बहुत अच्छे हैं। अब मैं आपको और चीज़ें बता रही हूँ कि आप डाइट में क्या क्या शामिल कर सकते हैं। डाइट के अंदर एक चीज़ और बता रही हूँ, हर श्रृंगार के पत्ते आपने देखा होगा जिसे परिजात भी कहते हैं। इसके 3 पत्तों का पीस के पेस्ट बना लें और 1 गिलास पानी में बिल्कुल कम आंच में चढ़ा दें। जब वो आधा गिलास बचे तो छान लें और ठंडा करके सुबह खाली पेट पिए, क्योंकि हर श्रृंगार के जो पत्ते में बहुत सारे औषधीय गुण हैं जो आपके घुटनों को बिल्कुल आराम पहुंचाएंगे। वैसे भी हर श्रृंगार के पत्तों का काढ़ा कमर दर्द में भी दिया जाता है, पर 3 पत्ते पीस के आप उसका काढ़ा बना के लें, आप देखेंगे आपको आराम आ रहा है। इसके बाद मैं आपसे बोलूँगी नारियल पानी। सुबह नारियल पानी भी पी सकते हैं, क्योंकि नारियल पानी के अंदर बहुत सारे मिनरल हैं, मैग्नीशियम से भरपूर है, क्योंकि हड्डियों को मजबूती देने के लिए, मांसपेशियों को लचीला भी बनाता है, मजबूत भी बनाता है। तो इसके लिए नारियल का पानी बहुत अच्छा है, क्योंकि उसके अंदर भी मैग्नीशियम के साथ साथ बहुत सारे मिनरल्स हैं। इसके बाद में वो भी 1 महीने तक आपको रोज सुबह लेना है, उसके बाद आपको असर मालूम पड़ने लगेगा। और इसके दूध में हल्दी डाल के ले सकते हैं। हल्दी वाला दूध आपके लिए अच्छा है, क्योंकि हल्दी में सूजन रोधी है, दूध में कैल्शियम है और हल्दी दर्द निवारक भी है, इसलिए हल्दी वाला दूध भी अच्छा आपके लिए। आहार में कभी गुड़ चना भी खा सकते हैं। गुड़ और चने के अंदर कैल्शियम, आयरन, बाकी दूसरे तत्व तो है ही, प्रोटीन तो है ही चना बहुत अच्छा, पर कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन सबसे समृद्ध है वो। इसके अलावा मैं बोलूँगी विटामिन सी के लिए ब्रोकली ले सकते हैं, पालक ले सकते हैं, संतरा और नींबू, क्योंकि इनके अंदर विटामिन सी भरपूर है। और विटामिन सी मैंने ऊपर बताया कि कोलेजन बनाता है। कोलेजन के लिए हमने कहा इसकी ज़रूरत है, तो अपने आहार में इन चीज़ों को शामिल करें। साथ ही साथ व्यायाम करना कभी भी नहीं भूलें, भरपूर पानी पिएं, क्योंकि पानी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। आप बोलेंगे पानी के अंदर क्या है? अरे भाई, पानी तो चाहे हड्डी हो, चाहे बाल हो, चाहे मांस हो, सबके लिए ज़रूरी है। इसलिए पानी भी भरपूर पिएं और जो चीज़ें मैंने बोला है इन चीज़ों का उपयोग करें, तो आप देखेंगे बहुत जल्दी आपके घुटनों से जो कटकट की आवाज़ आ रही है बंद हो जाएगी, क्योंकि कोलेजन धीरे धीरे बनने लगेगा। तो मेरा आज का वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करेंगे, अधिक से अधिक शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और साथ ही साथ पहली बार चैनल से जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना न भूलें। जैसा कि मैं सब बार बार रिक्वेस्ट करती हूँ, आपका एक सब्सक्राइब मेरे उत्साह को बढ़ाता है। नमस्कार, धन्यवाद।